हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गौतम और आप देख रहे हैं गौतम रोज चैनल। आपके सामने ये एक पतंग है और इसके पास में देखिए ये एक धागा है। ये पशु पक्षी के पाँव में फंस जाता है और उस पाँव से ले बेचारे के पाँव कट जाते हैं। तो इस वीडियो के अंदर मैं आज इस पतंग का क्या हाल करता हूँ वो देखिए और वीडियो को एंजॉय करिए कि हमें ऐसी पतंग नहीं चाहिए जो पक्षियों को नुकसान पहुंचाए। तो इस पतंग का क्या हो रहा है वो देखिए। इसको हमने हमेशा के लिए ख़त्म कर दिया। अब क्या करेंगे, इस पॉलीथीन को बाहर फेंकेंगे नहीं, इसको जलाएंगे और इसको भी जलाएंगे। इसको जलाना बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये बाहर भी जाएगा तो किसी न किसी को चोट पहुंचाएगा। तो ऐसे अपने को पतंग को काम में नहीं लेना है, इसको तोड़ना है, इसको मरोड़ना है, इसको हमेशा के लिए जलाकर सीख दे देनी है। ऐसी चीज़ें धरती पे नहीं रहनी चाहिए जो जीवों को चोट पहुँचाए, जो पशु पक्षियों को नुकसान दे। तो इस वीडियो के अंदर मैंने आपको बताया है कि ऐसी चीज़ों को काम में ना लें। घर के अंदर कोई भी बच्चा हो या कोई भी हो, उसको पतंग ऐसी धागे वाली पतंग ना दे। क्या कि ये पशु पक्षियों को बचाने के लिए वीडियो बनाया है। आपको वीडियो अच्छा लगे तो कमेंट ज़रूर करना और सब्सक्राइब ज़रूर करना। ओके दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर। ये बहुत पतली पॉलीथीन लगा रखी है और इसके ऊपर इन्होंने देखो मैसेज भी क्या दे रखा। अच्छा, प्योर सीट। ये क्या क्या लगा रखा है यार, सीट वीट का है कुछ, है ना। लेकिन ये प्रचार के लिए ऐसा काम कर रहे हैं। मैंने तो इसको नोटिस भी नहीं किया कि यार ये क्या कर रखा है। ऐसी चीज़ों को दूर रखें और घर में भी ना रखें। छोटे बच्चे भी रहते हैं तो उनका भी पाँव वाँव लग सकता है। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और ज्ञान लेते रहें। ये ज्ञान बहुत कमाल का है। देखो इससे क्या पाँव वाँव कट जाते हैं पशु पक्षियों के, चिड़िया फंस जाती है, कई सारे पक्षी मर रहे हैं। तो हमको इनको बचाना है तो ऐसे काम करना पड़ेगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद और सब्सक्राइब चैनल को करते हैं।